जय गौ माता की। सुरभि गौशाला गांव तलवाड़ा झील 14 तारीख 6वां महीना 2025। तलवाड़ा सर्व सेवा समिति की तरफ से जो यहाँ सड़क पर पौधे लगे हुए हैं, जो उनको आज पानी डालने की सेवा, साथ में दीमक की दवाई भी डालेंगे उनको, और एक परिंदे बांधने का जो अभियान चला रखा है समिति द्वारा। कुछ हमने कल बांधे थे कल्याण भूमि में, कई जगह आज बांधेंगे कई जगह। जितने भी सदस्य पहुंचे सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ट्रैक द्वारा जरूरतमंद परिवारों को फ्री करते हैं, आज भी इन्होंने फ्री सेवा की है। गर्मी ਦੇ ਵਿੱਚ टाइम लगभग 11 हो गए ने आ सवेर ਦੇ पानी पवा रहा जी। बहुत बहुत धन्यवाद।